वेलकम फ्रेंड्स, मेरा नाम पंकज कुमार है और आप देख रहे हैं मेक इंजीनियरिंग नॉलेज जंक्शन। इस ट्यूटोरियल में आपको टूल पाथ जनरेशन फॉर टर्निंग ऑपरेशन ऑन लेथ मशीन बाय यूजिंग मास्टर कैम बताने वाला हूं। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो इसे ज़रूर लाइक और शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप मास्टर कैम 2018 ओपन कीजिए और फाइल पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे जाके आप कॉन्फ़िगरेशन पे क्लिक कीजिए और फिर यहाँ पे करंट में जाके आप मैट्रिक सेटिंग सेलेक्ट करके और ओके कीजिए। तो आप यहाँ देख सकते हैं मैट्रिक सेटिंग में आ गया, यानी कि हम जो भी डिस्टेंस देंगे वो mm में देंगे। तो सबसे पहले फाइल ड्रॉ करने के लिए आपको वायर फ्रेम पे क्लिक करना होगा। अब हम फिगर देखते हैं तो हमारा ये लेथ का प्रॉब्लम है जिसे हमें ड्रॉ करना है। तो हम हाफ पोर्शन ड्रॉ करेंगे जो कि एबव एक्स एक्सिस है। तो सपोज हम मानते हैं यहाँ से ओरिजिन है और ओरिजिन के बाद ये सारा ओरिजिन के लेफ्ट में ये प्रोफाइल ड्रॉ करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर कोई भी इंक्लाइन लाइन दिया हो आपको तो उसके लिए आपको उसके फर्स्ट पॉइंट और सेकेंड पॉइंट का कोऑर्डिनेट पता होना चाहिए। तो ये तो फर्स्ट पॉइंट हमने मान लिया ओरिजिन है और सेकेंड पॉइंट का कोऑर्डिनेट देखिए, सेकेंड पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या होगा। तो यहाँ से यहाँ डिस्टेंस जितना होगा वो उसका वाई कोऑर्डिनेट होगा और यहाँ से यहाँ 27 इसका y कोऑर्डिनेट x कोऑर्डिनेट है और y कोऑर्डिनेट 10 है। तो x नेगेटिव हो जाएगा क्योंकि हम ओरिजिन के लेफ्ट में ले रहे हैं और y पॉजिटिव होगा क्योंकि हम अप साइड ले रहे हैं। तो फर्स्ट पॉइंट हम क्रिएट करेंगे, ये लाइन सिलेक्ट करेंगे और फिर यहाँ से जाके हम ओरिजिन पे क्लिक करके फिर ये xy पे क्लिक करेंगे और उसके एंड पॉइंट का कोऑर्डिनेट देंगे जो कि -27, 10 है। फिर इंटर करेंगे और यहाँ आप देख सकते हैं एंगल 159.677 है, तो इसे हमें 160 करना पड़ेगा और फिर इंटर करना पड़ेगा क्योंकि आप यहाँ देख सकते हैं ये एंगल 40 डिग्री है। तो इसको हाफ करेंगे तो 20 डिग्री आएगा एंटी क्लॉकवाइज में और क्लॉकवाइज में ये 160 होगा। तो हम वहाँ पे 160 डिग्री एंगल क्लॉकवाइज में दिए। अब हम इस पॉइंट पे आ चुके हैं, हमें यहाँ से यहाँ जाना है। तो इसकी डिस्टेंस कितना होगा तो आप देख सकते हैं कि हम यहाँ से यहाँ पे 10 ऑलरेडी है और यहाँ से यहाँ जो डिस्टेंस है वो 30 का हाफ है, यानी कि ये 15 है। तो हम 10 पे आ चुके हैं और 15 पे जाने के लिए हमें 5 वर्टिकली जाना पड़ेगा। तो आप यहाँ पे जाएंगे और यहाँ क्लिक करके और यहाँ पे रिलीज कीजिए और यहाँ पे जाके फिर डिस्टेंस 5 दीजिए और इंटर कीजिए। तो हमें ये डिस्टेंस मिल गया। अब इस फिगर को हमें इधर लाना है तो आप प्लस का साइन यहाँ राइट साइड में ले जाके और स्क्रॉल डाउनवर्ड कीजिए तो आपका ये फिगर लेफ्ट को शिफ्ट राइट को शिफ्ट हो जाएगा और फिर इसे फिगर पे जाके जूम कीजिए तो ये जूम हो जाएगा। ओके, अब मैं यहाँ पे आ चुका हूँ। इस पॉइंट से हमें इस पॉइंट पे जाना है तो यहाँ का डिस्टेंस कितना है 3 है। तो आप फिर यहाँ जाएंगे, यहाँ पे क्लिक करके यहाँ रिलीज कीजिए और फिर यहाँ जाके डिस्टेंस 3 दीजिए और इंटर कीजिए। ओके, अब आपको यहाँ से यहाँ आना है। फिर यहाँ पे इंक्लाइन लाइन है तो हमें स्टार्टिंग पॉइंट तो पता है लेकिन इन पॉइंट पता नहीं। तो इन पॉइंट का कोऑर्डिनेट हमें फाइंड करना पड़ेगा। तो इसका कोऑर्डिनेट क्या है, एक्स एक्सिस में 27 + 3 + 6 यानी -36 और वाई एक्सिस में ये 23 का हाफ यानी 11.5। तो एक्स एक्सिस -36 और वाई एक्सिस में -11.5। तो फिर आप यहाँ पे क्लिक कीजिए और यहाँ से सीधा +XYZ पे क्लिक करके इसका कोऑर्डिनेट दीजिए जो कि -36 है, -36, 11.5 और इंटर कीजिए। तो आपको ये पॉइंट मिल गया। ठीक है, अब फिर आप यहाँ से इस पॉइंट से आपको इस पॉइंट पे जाना। तो फिर ये एक ना ही तो ये परफेक्टली हॉरिजॉन्टल है और ना ही वर्टिकल लाइन है, तो इसलिए हमें इसका कोऑर्डिनेट निकालना पड़ेगा। तो इसका कोऑर्डिनेट कैसे निकालेंगे, एक्स एक्सिस में देखिए -27, -3, -6, -42, ये टोटल जो सम होगा ये आपका होगा 36 + 42 यानी -78। बट हमें यहाँ से 4 बैक आना है तो यानी कि -74 ये हो गया आपका x डिस्टेंस और y डिस्टेंस हो जाएगा 44 का हाफ यानी 22, यानी कि इसका कोऑर्डिनेट हो गया -74, 22। सो आप यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे क्लिक करके फिर +XY पे क्लिक करेंगे और -74, 22 देके इंटर करेंगे। तो हमें ये यहाँ पे ये पॉइंट मिल गया। अब इसे ओके कीजिए। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे एक कर्व है तो हमें ये कर्व कितना का है, 60 डिग्री का है। तो हमें ये कर्व ड्रॉ करने के लिए आपको ये दोनों एंड पॉइंट मिल गया है कर्व का। तो हम इस पर जाएंगे सर्किल एंड
एज पॉइंट पे क्लिक करके यहाँ पे हम आर्क इन पॉइंट सिलेक्ट करेंगे, और ये आर्क का पहला एंड पॉइंट और ये आर्क का दूसरा एंड पॉइंट, और यहाँ पे नीचे की तरफ है आर्क, तो हम यहाँ नीचे ला के रिलीज करेंगे और फिर यहाँ जाके उसका रेडियस देंगे जो कि 60 mm है। तो 60 दे के इंटर किया और फिर ओके किया, तो ये हो गया हमारा आर्क। अब इसका कोई ज़रूरत नहीं तो इसे हम डिलीट कर देते हैं। ओके, और फिर इसे थोड़ा जूम इन कर लेते हैं और थोड़ा राइट की तरफ शिफ्ट करते हैं। ओके, तो अब आप यहाँ पे आ चुके हैं और यहाँ से यहाँ जाना है, यानी कि 4 स्ट्रेट जाना है। और फिर आप ये देख सकते हैं ये जो लाइन यहाँ से यहाँ, यानी कि ये 44 है और ये 50 है, तो यहाँ पे हम ऑलरेडी 22 पे रहेंगे और यहाँ जाने के लिए 25 पे, तो 3 अप जाना पड़ेगा, यानी कि 4 स्ट्रेट 3 अप और 4, फिर से आपको ये जो डिस्टेंस है ये 4 स्ट्रेट जाना पड़ेगा। तो हम यहाँ से लेके यहाँ 4 जा रहे हैं, फिर स्ट्रेट अपवर्ड जा रहे हैं 3 और स्ट्रेट इधर राइट लेफ्ट को जा रहे हैं 4। तो आप चलिए मास्टर कैम में, फिर वहाँ आप इन लाइन इन पॉइंट पे क्लिक कीजिए और फिर यहाँ पे क्लिक करके आप देख सकते हैं यहाँ पे 90 डिग्री का शेप बनना है, तो यहाँ रिलीज कीजिए और यहाँ पे जाके आप 4 दीजिए और इंटर कीजिए। ठीक है, अब हमें 3 वर्टिकली अपवर्ड जाना है, तो यहाँ पे जाके आप 3 डिस्टेंस दीजिए और ओके कीजिए। फिर से आप यहाँ पे क्लिक कीजिए और यहाँ आके रिलीज कीजिए और फिर 4 हॉरिजेंटली बैकवर्ड जाना है, तो 4 यहाँ देखिए और इंटर कीजिए। ओके, अब आप इस पॉइंट पे आ चुके हैं। फिर से आपको ये इंक्लाइन लाइन आया, तो इंक्लाइन लाइन पे हमेशा आपको एंड पॉइंट का कोऑर्डिनेट निकालना पड़ेगा। तो हम इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट कितना होगा वो निकालते हैं। तो वाई एक्सिस में तो ये आपको क्लियरली पता चल रहा है 22 होगा, क्योंकि ये 44 का हाफ है। और एक्स एक्सिस में कितना होगा, तो 27 + 3 + 6 + 42 + 4 + 5, तो ये टोटल आपका हो जाएगा 27 + 3 + 6, ये 36 + 42 78 + 4 84 + 5 -87, यानी कि ये नेगेटिव एक्स में तो -87, 22 होगा। तो फिर आप क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करके फिर +XYZ पे क्लिक करेंगे और यहाँ -87, 22 टाइप करके और इंटर करेंगे, तो आपका ये पॉइंट मिल जाएगा। अब फिर से आपको ये हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करना है, तो हमें यहाँ से यहाँ जाना है, तो फिर इस इन पॉइंट का कोऑर्डिनेट निकालना पड़ेगा। तो एक्स में कितना होगा, क्योंकि यहाँ तक आपका डिस्टेंस 87 था, तो 80 और 87 5 ऐड हो जाएगा तो 92 हो जाएगा, यानी कि -92, और इसका एक्स में होगा और वाई में इसका 50 घाट यानी 25, यानी -2, 25। तो फिर उसी तरह आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और +XY पे क्लिक करेंगे और -92, 25 करके और इंटर करेंगे, तो हमें ये पॉइंट मिल जाएगा। ओके, अब आपको यहाँ से यहाँ पे स्ट्रेट हॉरिजॉन्टल आना है 15 mm डिस्टेंस पे, और फिर यहाँ पे स्ट्रेट वर्टिकल कितना जाना है, ये आपका टोटल 50 और ये 60, यानी कि ये 25 पे थे, तो आपको 30 पे जाना था, यानी कि ये 5 है, और फिर आपको 23 स्ट्रेट आना है, फिर ये 30 का आपको यहाँ से आना है, यानी कि आप यहाँ से यहाँ आएंगे 15, यहाँ से यहाँ जाएंगे फिर 5, और फिर यहाँ से आएंगे 23, और फिर यहाँ से आएंगे 30 mm का डिस्टेंस। तो चलिए अब ड्रॉ करते हैं एक बार में। यहाँ से यहाँ हम आए 15 और डिस्टेंस देख के ओके किया, और फिर आपको यहाँ से ऊपर की तरफ वर्टिकली जाना है 5, तो यहाँ पे 5 इंटर किया लेंथ और इंटर पे प्रेस किया, फिर आपको 23 हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस जाना है, तो यहाँ पे आप 23 टाइप करके इंटर कीजिए और हो गया आप, तो यानी कि आप यहाँ पे आ चुके हैं। और फिर यहाँ से आपको यहाँ आना होगा और फिर यहाँ से यहाँ पे ज्वाइन करना होगा। ओके, तो यहाँ से यहाँ कितना होगा, यानी 60 का हाफ 30 होगा। ओके, तो आप यहाँ से क्लिक करके यहाँ पे आइए और रीच करके फिर यहाँ पे डिस्टेंस 30 देखिए और इंटर कीजिए। ओके, और फिर आपको इस पॉइंट को और इस पॉइंट को मैच करके और यहाँ पे ओके करना है। तो इस प्रकार हमारा ये प्रोफाइल प्रिपेयर हो गया। अब सबसे पहले सॉलिड्स में जाइए, चूँकि ये लेथ का प्रॉब्लम है तो हमें इसे सिलेंड्रिकल होता है लेथ का प्रॉब्लम, तो इसे हमें रिवॉल्व करना है। तो रिवॉल्व पे क्लिक किया, फिर प्रोफाइल पे सिलेक्ट किया और इसका आप सबसे पहले इसे आइसोमेट्रिक व्यू में ले जाइए, राइट क्लिक करके आइसोमेट्रिक व्यू में ले गए और थोड़ा इसे जूम इन कीजिए और इसका पहला लाइन सिलेक्ट कीजिए और लास्ट लाइन सिलेक्ट कीजिए और फिर यहाँ पे ओके कीजिए।
अब आपको एक्सिस सेलेक्ट करना है, किसके अबाउट रोटेट करना है, तो ये हमारा एक्सिस है, हम एक्सिस पे सिलेक्ट किया। तो आप देख सकते हैं कि ये फिगर जो प्रोफाइल था वो रोटेट हो गया। अब इसको हम आउटलाइन शेडेड के साथ रोटेट करके ये कर दिया और फिर इसे ओके कर दिया। तो आप देख सकते हैं कि हमारा ये सॉलिड ऑब्जेक्ट प्रिपेयर हो गया। बट हमें इसे वायर फ्रेम में रखना है क्योंकि ये विजिबल है, हमारा ये जो ब्लू लाइन है वो विजिबल है। अब यहाँ पे राइट क्लिक करके फिर से टॉप व्यू में गए और फिर इसे जूम इन कर दिया। अब हमें एक मशीन सेलेक्ट करना है, तो ये है जॉब किसके लिए है, लेथ का है। तो हमें लेथ पे क्लिक करके डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करके सिलेक्ट किया लेथ मशीन। अब सबसे पहले प्रॉपर्टीज में जो प्लस साइन है इस पर क्लिक किया और फिर यहाँ स्टॉक सेटअप करूँगा। तो स्टॉक सेटअप पे डबल क्लिक करके हम सबसे पहला प्रॉपर्टी पे क्लिक किए। इसमें आपको ये दिख रहा होगा मेक फ्रॉम 2 पॉइंट, इस पर क्लिक कीजिए और इसका स्टार्टिंग पॉइंट और ये एक्सट्रीम पॉइंट, ये हमारा 2 मेक फ्रॉम इन पॉइंट था। और अब इस यूज मार्जिन पे क्लिक करके यहाँ हम आउटर डायमीटर मार्जिन 2 mm का दे रहे हैं, फिर लेफ्ट भी 2 mm का दे रहे हैं और राइट मार्जिन 2 mm का दे रहे हैं और लेफ्ट मार्जिन थोड़ा ज़्यादा देते हैं, जैसे कि मैंने 15 mm का दिया और फिर यहाँ पे ओके किया। ओके, अब फिर यहाँ पे सेकेंड प्रॉपर्टी पे क्लिक करके और फिर यहाँ फ्रॉम स्टॉक पे टिक किया और यहाँ पे ग्रिप लेंथ मैंने 10 दिया। आपको याद होगा कि मैंने लेफ्ट मार्जिन दिया था 15, तो मैंने उसमें से ग्रिप लेंथ 10 लिया और 5 एज ए क्लियरेंस डिस्टेंस रखा टूल और जॉ के बीच में। ठीक है, अब आप इसे ओके कीजिए, फिर इसे ओके कीजिए। तो अब आप देख सकते हैं कि हमारा ये स्टॉक बन चुका है और ये जो हमारा डिस्टेंस है ये 2 mm राइट मार्जिन है और ये जो डिस्टेंस हम आपको दिख रहा है ये 2 mm आउटर डायमीटर मार्जिन है और यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है ये 15 mm लेफ्ट मार्जिन है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये 10 mm का ये लेंथ ग्रिप हो चुका है जॉ के अंदर और ये जो डिस्टेंस है एक्चुअल प्रोफाइल और जॉ के बीच का 5 mm का वो बचा हुआ है, ताकि ये डिस्टेंस हम इसलिए देते हैं कि ये टूल हमारा जॉ से ना टकराए। ठीक है, तो अब इसे थोड़ा सा छोटा कीजिए और सबसे पहले आप हमें अब यहाँ पे ऑपरेशन करेंगे। तो सबसे पहला ऑपरेशन हमें ये एक्स्ट्रा मटेरियल जो दिया है राइट मार्जिन को इसे रिमूव करना है, तो इसे हम फेसिंग से रिमूव करते हैं। तो सबसे पहला फेस ऑपरेशन सेलेक्ट किया। ओके, अब ये हमारा टूल है, डिफरेंट टाइप का टूल है, इसमें हमारे फेसिंग टूल होगा। ये देखिए राइट फेस से रफ फेस राइट टूल है, इसे सिलेक्ट किया। ओके, इस पर क्लिक करके सिलेक्ट किया। अब यहाँ फेस पैरामीटर्स में गए और हमने कितना 2 mm एक्स्ट्रा दिया है, तो 0.25 अगर एक बार में कटता है तो 2 mm कटने के लिए आपको 8 बार फिनिश पासेस करने होंगे, 8 नंबर ऑफ पास करने होंगे। तो इसलिए मैंने यहाँ पे 8 दिया और ये 2.5 यानी कि दोनों को मल्टीप्लाई किया तो कितना होगा 2 mm। ठीक है, तो फिर ये अब यहाँ पे ओके कीजिए। तो आप देख सकते हैं कि ये टूल पाथ जनरेट हो गया। ठीक है, तो इस टूल पाथ को आप हाइड भी कर सकते हैं अगर आपको प्रॉब्लम हो रहा है प्रोफाइल सिलेक्ट करने में। तो जैसे टूल पाथ को हाइड करना है तो आप यहाँ पे जाइए टॉगल डिस्प्ले ऑन सिलेक्टेड ऑपरेशन और क्लिक कीजिए, तो देख सकते हैं ये टूल पाथ आपका यहाँ से हट गया। अगर आपको लाना है तो फिर से आप टॉगल डिस्प्ले पे क्लिक कीजिए तो ये आ जाएगा। ठीक है, तो मैं इसे हाइड करके रखता हूँ, यहाँ पे क्लिक करता हूँ। ठीक है, अब हमें दूसरा ऑपरेशन रफ करना है, तो रफ ऑपरेशन पे क्लिक किया और ये फिर आपको ये चैन पे क्लिक करना है और यहाँ पे चैन सेलेक्ट करना है। तो मैं सबसे पहला चैन ये रहेगा जो ब्लू लाइन है और ये आपका लास्ट चैन रहेगा। ओके, यहाँ से स्टार्ट होगा और फिर ये रेड एरो पे जाके एंड होगा। अब इसे ओके कीजिए। अब आप टूल सेलेक्ट कीजिए, तो मैं सबसे पहला टूल सेलेक्ट कर रहा हूँ रफ राइट, ओडी रफ राइट। ठीक है, रफ के लिए जनरली यही टूल सेलेक्ट करते हैं हम बाय डिफ़ॉल्ट। ओके, अब फिर आप यहाँ जाइए रफ पैरामीटर्स में और इसमें कुछ भी चेंजेस नहीं कीजिए, ये सब डिफ़ॉल्ट ही रहने दीजिए। सिर्फ यहाँ पे आइए स्टॉक रिकॉग्नाइजेशन में और उस पर आप ये यूज स्टॉक फॉर आउटर बाउंड्री पे सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पे ओके कर दीजिए। तो आप देख सकते हैं ये टूल पाथ जनरेट हो गया रफिंग के लिए। आप इसको जूम करके जूम इन जूम आउट करके देख सकते हैं। ठीक है, अब इसे टूल पाथ को भी हम चाहते हैं कि ये ऐसा ही रहे, क्योंकि हम आप देख सकते हैं कि आप कौन सा पोर्शन बचा हुआ है जहाँ पे टूल पाथ नहीं है। तो हमारा ये पोर्शन टूल पाथ नहीं है और यहाँ पे टूल पाथ नहीं है। तो जब ये भी कर्व रहे या भी सेक्शन रहे या यू टाइप का सेक्शन रहे तो हम वो टूल पाथ वहाँ पे जो टूल पाथ होता है क्रिएट करते हैं ना, वो ग्रुप के
ऑपरेशन से करते हैं। तो आप यहाँ पे जाके ग्रुप पे क्लिक कीजिए और ग्रुप ऑपरेशन सेलेक्ट कीजिए। देखिए अब यहाँ पे दो टाइप के, यानी कि चैन और मल्टी चैन। तो हमें चैन पे सिलेक्ट रखना है और यहाँ पे मैनुअल पे सिलेक्ट रखना है और ओके करना है, ठीक है। अब सबसे पहले फिर यहाँ पे आपको चैन पे क्लिक करके यहाँ पे चैन सेलेक्ट करना है। तो आपको जो पॉइंट से स्टार्ट करना है ग्रुपिंग वहाँ पे क्लिक कीजिए और जहाँ पे एंड करना है वहाँ पे क्लिक कीजिए। तो हमें यहाँ से स्टार्ट करके यहाँ एंड करना है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया स्टार्टिंग पे और फिर यहाँ पे एंड पे और फिर ओके कर दिया। और ये हमारा ग्रुप का आउटर ग्रुप सेंटर नैरो का टूल सिलेक्ट है। अब इसमें कुछ मत चेंज कीजिए, आप बाय डिफ़ॉल्ट सेटिंग रहने दीजिए। इसमें भी कुछ मत चेंज कीजिए और इसमें भी कुछ मत चेंज कीजिए और यहाँ पे आप ओके कीजिए। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे टूल पार्ट जनरेट हो गया बिना किसी प्रॉब्लम के। अब हमारे पास केवल ये भी सेक्शन है जिसे हमें ग्रुप करना है। तो फिर से आप ग्रुप पे सिलेक्ट कीजिए, फिर ओके कीजिए और फिर यहाँ पे आप स्टार्टिंग पॉइंट और एंड पॉइंट सेलेक्ट करके ओके कीजिए और फिर से आप कोई चेंज नहीं कीजिए और इसे आप ओके कीजिए बाय डिफ़ॉल्ट। तो आप ये भी देख लीजिए यहाँ पे भी आपका ये ग्रुप का टूल पाथ क्रिएट हो गया, ठीक है। अब मेरा सारा रिक्वायर्ड ऑपरेशन हो गया। तो अब हम एक सिर्फ फिनिश करेंगे, थोड़ा सा मटेरियल रिमूव करके जो अभी जाके हमें जॉब अच्छा दिखे। तो उसके लिए हमें यहाँ पे एक्सपैंड गैलरी पे क्लिक करके और यहाँ फिनिश सेलेक्ट करना है, फिनिश ऑपरेशन। फिर से यहाँ पे आप चैन सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पे आप ब्लू लाइन जो स्टार्टिंग है वो सिलेक्ट कीजिए और ये फिर ये एंड पॉइंट का ब्लू लाइन सेलेक्ट कीजिए और यहाँ फिर ओके कीजिए, ठीक है। अब आपको फिर इस टूल में से आपको फिनिश टूल सेलेक्ट करना। तो आप ये देख सकते हैं ओडी फिनिश राइट टूल, मैंने इसको सिलेक्ट किया और ये डबल क्लिक किया और फिर यहाँ आप देखिए ये सेटअप टूल है, इस पर क्लिक किया और यहाँ आप देख सकते हैं होम पोजीशन। तो मैं इसको होम पोजीशन ओरिजिन लेना चाहता हूँ। तो आप यहाँ पे सिलेक्ट पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे आप ओरिजिन पे क्लिक करके देखिए ये आपका होम पोजीशन 00 हो गया, यानी कि ओरिजिन हो गया। अब इसे ओके कीजिए, अब इसे भी ओके कीजिए। अब आप फिनिश पैरामीटर्स में जाके यहाँ पे 0.25 mm का 6 स्टेप दिया मैंने, क्योंकि हमें थोड़ा सा मटेरियल रिमूव करना है। अगर ज़्यादा रिमूव किया तो हमारा ऑब्जेक्ट का डायमेंशन बहुत ही गड़बड़ हो जाएगा, इसलिए हम इसे 0.25 mm का 6 स्टेप देख के और फिर इसे इंटर किया। तो आप देख सकते हैं ये जो ब्लू लाइन है ये आपका टूल पाथ है फॉर फिनिशिंग के लिए। अब आप क्या कीजिए, सबसे पहले टूल पाथ ग्रुप 1 पे क्लिक कीजिए और फिर यहाँ पे टूगल डिस्प्ले पे क्लिक कीजिए तो आपका सारा आ जाएगा। और फिर यहाँ पे रिजनेट ऑल सिलेक्टेड ऑपरेशन पे क्लिक कीजिए। तो देखिए आपका पूरा जो भी टूल पाथ है सब ऑपरेशन के लिए सारा दिख रहा है। अब आप क्या करेंगे, वेरीफाई सिलेक्टेड ऑपरेशन पे क्लिक करेंगे। थोड़ा टाइम लगेगा आपको ओपन होने में विंडो। तो ये विंडो हमारा ओपन हो गया। अब आप यहाँ पे वेरीफाई कर सकते हैं। तो वेरीफाई के लिए हमें यहाँ पे वेरीफाई में क्लिक किए और ये जो कलर लूप है इस पर क्लिक करके हम सारे ऑपरेशन के लिए एक कलर प्रोवाइड कर दिया, डिफरेंट कलर। और आप इसे राइट क्लिक करके आइसोमेट्रिक व्यू में देखते हैं तो हमें क्लियर पता चलेगा कि कौन सा ऑपरेशन हो रहा है, ठीक है। और हमें साइज एडजस्ट कर दिया ये माउस का स्क्रॉल करके। अब आप नीचे की तरफ प्ले का बटन है वहाँ पे क्लिक कीजिए। तो आप देख सकते हैं ये कितना फास्ट, मैंने फास्ट रखा ताकि वीडियो लंबा ना हो। ऑपरेशन हो रहा है, ये रफ का ऑपरेशन हुआ और ये आपका फर्स्ट ग्रुपिंग का ऑपरेशन हो रहा है और ये आपका सेकेंड ग्रुपिंग का ऑपरेशन हो रहा है। अब आपका ये लास्ट जो था स्टेप फिनिश का वो हो रहा है, 6 स्टेप में होगा। देखिए 2 हो गए, 3 हो गए, 4, 5 और ये छठा स्टेप, क्योंकि हमने 0.625 का 6 स्टेप लिया था।